पहचान छोटी हो या बड़ी, लेकिन अपनी होनी चाहिए। अगर तुमने मुझे हजारों में चुना है तो हम भी तुम्हें लाखों में खोने नहीं देंगे। धोखा बहुत कमाल की चीज है, खाकर देख लो, समझदार बन जाओगे। जिंदगी में अच्छे चीज नहीं, अच्छे लोग होने चाहिए। अरे कभी ना कभी तो कहीं ना कहीं। मुश्किल तो बहुत है मुझे भी, पर मुस्कुराने में क्या जाता है। खुद का नहीं देखते ये चरित्र, और बीबी चाहिए इनको पवित्र। राजा की तरह जीने के लिए गुलामों की तरह मेहनत करनी पड़ती है। इस बात पे गौर करना, दोस्त उसे बनाना जो दिल से अच्छा, उसे नहीं जो आपके पीठ पीछे। समझ गए ना?